اللہ سر سبحان اللہ کلامی پاک دا موضع ہے سر سب کچھ سڑ کے سوا ہو گیا پر یہ سائج یہ معصوم بچہ بالکل محفوظ بے شک جیس جہار اچھ کلام پاک نے ایک معصوم کو آگ تو بچا لیا ہے تے عدت عمل کرنے والے انہوں ایک کلام پاک اس جہار اچھ بھی دوزخ دیا تو ضرور بچا لیا جی میرے کار کوئی اولاد نہیں جے ادھا کوئی وارث نہ آوے اے بچہ میں پال لوا ٹھیک پر اس شرط تے کہ اے بچہ تیرے کول اپنے وارثہ دی عبارت بن کے رہے شکریہ صاحب جی شکریہ میں دی وارثہ دا انتظار کرا گا تیری عزت بچان والے نو جبرال نے جیل پہنچا دیتا ہے تیرے دی نسل نو اسی قبرستان ٹو رہے ہیں نہیں نہیں ہو سکتا ہاتھ تینو ساڈے کول جبرال اس لئی چھٹ گیا ہے اسی تیری عزت تاستار کر کے اپنے کی تو ہے کھڑاک دا انعام وصول کریں گے بدماشی دی داستان لکھاں گا کہ سارا جگ چار جائے گا کہ آسمان تے سورج ٹک تے بدماش شہر وچ ٹک ہی ہوے گا جی جلوس کدی جانا دا نکلیا اے غریباں دا احتجاج او سیر دے خلاف صاحب دی جتے ساڈی بستی او دے اندر اندر خالی کر دی تنگی رکھی اے اے تواڈے کولوں مدد منگن آئے نے صاحب جی جے سیر جبرال پلازا بان کامیاب ہو گیا تے لوگ کرو بیکار ہو جان گے سیر جبرال دے خلاف کاروائی کیتی جائے سر کاروائی کیتی جائے زمین ظلم سہ سہ کے خاموش رہی پر سارے سامنے کسے نو سیر چکن دی جرات نہیں انسپیکٹر پر بستی دے غریب لوکاں نے ساڈے خلاف احتجاج کیتا سیٹھ صاحب او سر تڑ دی بازی تے لا دین گے پر قبضہ نہیں چھڈن گے اے ٹھہر بستی دے غریباں نو
मैं अपने प्यो के प्लाजे की नीयत थले आप दफन कर देंगा। गरीबों के मुंह लगन नालों बेहतर है कि तुम कब्जा आप ना लवो, बल्कि एस पी साहब न बस्ती खाली करने की दरखास्त दे दे। कानून के दर से बुजदिल बन के दरखास्त देना साड़ी तो ही नहीं, उस बस्ती ने इस तो नाबूद करके जबराल प्लाजे की बुनियाद अपने हिट के जोर नाल रखा थे। अगर आपने छोटे कर बड़े कब्रिस्तान के रूप में नहीं देखना चाहते, बस्ती खाली करके बस जाओ। मालिक असी ये जहान ते छड़ सकने हैं, पर ये बस्ती असी नहीं छड़ सकते। ज़ालमो, साडे बुलडोजर दे पहिए सारिया लाशा नु कुचल के साडे घरां दीआं कंधां नाल टकराणगे। बहुत नाल टकराण वाले इन्हां गरीबां कोल अज ना ते जान रहेगी ते ना ये जान रहेगा। तो चलाए चलाए बगैर तो जे बुरे वक्त तो नजात चाहते हो तो ऐ लो फिर टोपियां अपने सिर से पा के शुकराने दे नफल ना करो है, क्योंकि मैं दवाई खाधी है। इन्हां टोपिया नाल नफल नहीं, तेरा जनाजा पढ़ाया जाएगा। खुदकुशी दे शौकीन दा ना की है, लाहौर दे बारह दरवाजे दा पच्चा पच्चा चांदा है। जंगल में शेर दा राज, शहर सिर्फ नादर दा राज है। साडे रस्ते दी कंध ना बणियो बदबख्ता, तेरा राज साडी इक गोली दा मोहताज है। ते फिर कलमा पढ़ लो ओए, नादर इन्ने भी जालिम नहीं कौनू काफिर दी मौत मार दवे। रसी अज तैनू कुत्ते दी मौत जरूर मारेंगे। जिंदगी ते मौत दा फैसला तेरी फर पर चलने वाली जबान नहीं आए, मेरे पिस्तौल की गोली करेगी। Thank you.
آسمان تو پتھروں کی بارش ہوئی ہے یا زمین تے دلدل آ گیا ہے؟ تہاڈے چہریاں تے شکست دے نشان، کس قیامت دا پیغام ہے؟ کس قیامت دا؟ جبرال، اس قیامت دا نام نادری جبرال نادر، اوے بدماشا، اسی پیرائی کچال تے سر تے طوفان برداشت کر سکدے ہاں، پر تیرے جی معمولی بدماش کولو اپنی توہین برداشت نہیں کر سکدے۔ تے پھر اس بستی نو خالی کران دے، خواب وکھنے چھڑ دے جبران، رب دی صاف غریبا دی غربتا تماشا ویکھن والا ہے جبران، قیامت تک پترا دی موت دا ماتم کرتا رہے گا، ماتم کرتا رہے گا۔ پانی سر تو لنگ گیا ہے، ہوں تیرے ماتم کی پوری بستی دے اسے چوکی چ جاواں گا، اسے چوکی چ۔ شہزادہ پہلوان آیا، ذرا اپنی عدالت دے پرچے تے کھولو۔ نادر پتر، تو غریباں دی بستی بچا کے ساڈے اُتے بڑا وڈا احسان کیتا ہے۔ نادر پتر، جتھے اینے وڈے احسان کیتے نے اُتھے اک نیکی ہور کر دے۔ تسی حکم کرو ماں جی، کہنا کی چاہندے ہو؟ ساڈے محلے چ اک بے حیا کڑی آ گئی ہے۔ ماں جی، تسی وی جوانی چ فیس کر روکیاں، ایہو جیاں کڑیاں بلاون واسطے لوکاں نوں پیسے دینے پئے، تہاڈے محلے چ مفت آ گئی ہے، آپ ایس کرو نال چاچی ہرن۔ ساڈے محلے چ کوئی تماش بین نہیں، جتھے اونے بے حیائی دا اڈا مسجد دے نال کھولیا ہے۔ تے پھر اس یقین نال تو چلے جاؤ ماں جی، گیش تو بعد او کڑی بدکاری دا اڈا چھڈ دے گی یا پھر اے جہان چھڈ دے گی۔ میں کہ پہلوان، اودیاں ساریاں چیزاں چھڈاؤن تر پے ہیں، کتے حدود آدمی دے کیس آپ ہی نہ پھڑیا جائے۔ Yeah.
मुंह पर चलती चलती बदकारी का अड्डा बंद करके शरीफा के मोहल्ले विचों बाहर तुर जा। मैनू बदकारी की गाल ना कढ़ दे बदमाशा। मैं तो जमाने की बुरी नजर तो अपनी इज्जत बचाती तो ठोकरा खांदी जवान हुई हां। तेरी बहादुरी ते जीदारी दे चर्चे सुने ते सोच के तेरे महल्ले च कार बना लिया कि शायद मैनू भी तेरी नगरी च इज्जत का सहारा मिल जाए। झूठ बोल के मैनू धोखा देने की कोशिश न कर। मैं मस्जिद की कंध नाल तेरा बेहयाई का अड्डा नहीं चलन देंगा। किन्ने अजीब असूल ने ताडे एक लावारिस ते बेआसरा कुड़ी नू खाना खुदा दे नेड़े रहने का हक नहीं देंदे ते बादशाही मस्जिद के साए थले कोठे कोठे बनवाई जा रहे हो। तुसी यौरिए हर पूरे कम के खिलाफ हड़ताल ते कर लेंदे हो पर हीरा मंडी लई कदी हड़ताल नहीं की थी। किधरे उत्थे ताडे सारे दे रिश्तेदार ते नहीं लगता है गैरत सिर्फ तेरिया रगा च रह गई है। बाकी सारे बेगैरत ते बेबस हो चुके ने। जे मेरी गल का जवाब तू नहीं दे सकता ते उस कानून को जरूर जाके पूछी। जेड़ा उत्थे आने वाले दे चालान भी करता है ते उत्थे रहने वाले नू इज्जत वेचण दा परमिट भी दिंदा है। डिप्टी तेरे सवाल का जवाब देगा या अपनी टोपी देगा। ये टोपी जी कई बारी मैं कानून वापस की फिर सोच के सिर ते रख ली। जरा काम मैं नहीं कर सकिया वो काम पुत्र करेगा। ओहो डैडी मैं तुम्हें कितनी दफा क्या पुलिस की नौकरी मैं पसंद नहीं। राजा बेटा जड़ी औलाद अपनी पसंद हुई मां बाप जो हुक्म अधूरी करे वो नाफरमान होंगी। तेरे लिए अदब का तकाजा यो है कि तू मेरे कहने पुलिस की नौकरी ज्वाइन कर ले नहीं तो असं तेरे को नाराज हो जावे। हाँ तुम तो हमें नाराज हो जाते हो डैडी मेरे कुछ लिए चुप कर जाओ। मैं अपने अंदाज नाल जिहड़ा पेशा भी अपनावांगा मैं उम्मीद है ओदे नाल तुहाडा सिर फखर नाल बुलंद हो जाएगा। ओके बाय बाय। ए केड़ा पेशा अख्तियार करना चाहता है जी ते सानू भी फखर होएगा। मुस्लिम टाउन रावलपिंडी। आमिर जी सर साहब को रूम नंबर 109 मिला जाइए। आए साहब। इस आदमी को कहीं देखा है? जी जी नहीं लेकिन ये है कौन? इसने 5 लाख के डायमंड की डकैती की है और हमें इतना मिली है कि इसे आपके होटल के करीब कहीं देखा गया है। आपको किसी ने गलत इत्तला दी? वैसे भी ये तस्वीर में पहली बार देख रहा हूं। अगर कहीं नजर आया तो एक शरीफ शहरी होने के नाते आपको इतला करना मेरा फर्ज बनता है। आपके लिए यही बेहतर होगा मिस्टर। चलो
डकैत? कौन डकैत? मेरे साथ होशियारी नहीं चलेगी मिस्टर। तुमने पूरे 5 लाख मालियत के डायमंड्स की डकैती की है। तुम्हें किसने बताया? पुलिस ने। और पुलिस तुम्हें होटल के चारों तरफ ढूंढ रही है। मेरी मदद करो मैनेजर, मैं बड़ा शरीफ आदमी हूं। अच्छा, मैं तुम्हारे लिए इतना कर सकता हूं कि ये डायमंड्स मेरे हवाले कर, मैं तुम्हें पूरे 25,000 रुपए दूंगा। ये क्या चोरी का माल है? 25,000 में दे दूं, ये सौदा नहीं हो सकता। अगर ये सौदा नहीं हो सकता तो मैं पुलिस को बुलवा लेता हूं। हाँ ये ठीक है, पुलिस को बुला लो। ये लो। नहीं, मुझे तुम्हारा सौदा मंजूर है। ये हुई ना बात। ये लो, पूरे 25,000 रुपए हैं। ये 2 दाने ले लूं? वापस रखो, हाथ नहीं लगाना। जोड़े हाथ तेनू लगने सन वो तो लग गए। छापा उतो ही पै गया। इंस्पेक्टर साहिबा, अच्छा हुआ आप आ गई। ये है वो डकैत, पकड़ने से। बकवास बंद करो। इसके साथ साथ तुम भी बराबर के मुजरिम हो। यू आर अंडर अरेस्ट। इंस्पेक्टर साहिबा, मेरा कसूर क्या है? असल मुजरिम ये है, इसको पकड़ लें। खुदा के लिए मुझ पर रहम कीजिए, मेरा नहीं तो मेरी पोजीशन का ख्याल रखिए, मेरी इज्जत का सवाल है। इंस्पेक्टर साहिबा, असल में ये बेकसूर है। अगर ये डायमंड के लिए मुझे 25,000 रुपया दे सकता है तो अपनी इज्जत के लिए 25,000 ज्यादा नहीं? हाँ हाँ दे सकता हूँ। तो दो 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 दो। शट अप, तुम पुलिस को रिश्वत देते हो? इंस्पेक्टर साहिबा, ये रिश्वत नहीं, ये तो नजराना है, आपके होने वाले बच्चों का दाल पानी। शट अप। ठीक है ठीक है, ऐसा करो इसको छोड़ दो और तुम हमारे साथ थाने चलो। अच्छा जी, एक मिनट। जल्दी करो, इसको पकड़ के लाओ, जल्दी आओ। ठहरो, ए चलो हूं चलो। शुक्र है परवरदिगार, जान बच गई। गोरे मुखड़े ते ऐनक काले, कौड़े मिल गए न सेबां वाले। गोरे मुखड़े ते ऐनक काले, कौड़े मिल गए न सेबां वाले। गोरे मुखड़े ते ऐनक काले, ओ कौड़े मिल गए न सेबां वाले। तैयार सारे पाओ पंगड़े, तैयार सारे पाओ पंगड़े, तैयार सारे पाओ पंगड़े, तैयार सारे पाओ पंगड़े। देखो लड़का हुआ दीवाना, मेरा चाहता है हुस्न चुराना। देखो लड़का हुआ दीवाना, मेरा चाहता है हुस्न चुराना। देखो लड़का हुआ दीवाना, मेरा चाहता है हुस्न चुराना। निकुड़ियो लाओ दुड़की, निकुड़ियो लाओ दुड़की, निकुड़ियो लाओ दुड़की।
बारिश है मेरी कुड़िये, मेरा सब कुछ तेरा। ओ जल्दी कह दे कब आऊं मैं बांध के सर पे सेरा। लुटिया गुलां दिलाली ओ दिल लुटिया गुलां दिलाली, कुड़ी मिल गई नसीबा वाली। ते यार सारे पाओ भंगड़े, ते यार सारे पाओ भंगड़े, ते यार सारे पाओ भंगड़े, ते यार सारे पाओ भंगड़े। गोली कुड़िए आ जा ढूंढे काजी, ओ कर दे फोन तू डैडी को है हो गया मुंडा राजी। तेरी क्या बात है, कोई वे सामने खूब जुत पाया कचारे तुम्बे तू बने क्या शिकार होने ली आ पाए ने डर गया असी तेरे वर्गे बहादुर दे हथों शिकार होना भी अपनी शान समझा गे नादर। जरा सोच नादिर, जिन्ना बावां दे वारस आपस विच लड़ के मर जान उन्हां बावां दे माली हमेशा गल लड़ाउंदे ने। मतलब की गल करो ए, तुसी चाहुंदे की हो? बैठा बैठा, असी जानिया कि बदमाशी दे तख्त रल के राज करिए। असी तेनू गरीबां दी मदद ना करन दी हिम्मत ना करना चाहनी। मैं तेरी बहादुरी दी बोली नहीं बल्कि तेरी जीदारी नू 5 लाख तो लैके 15 लाख तक। 15 लाख? 15 लाख? चुप दीवे दे सेक नाल, पत्थर नहीं पिघल दे सेक। दादर नू खरीदन आया है ते नोटा दी बोली खुल के ला होए। ओ ते फिर 20 लाख बयाना समझ के रख लेना। अगर उस बस्ती ते प्लाजा बनन तो बाद मैं तेनू गरीबा दे अथरू तू बहुते नोट देंगा। मुक गई सेठ, बस्ती विच अपने जबर दे कदम आप जमा ले ते तेरी राजी कन नादर नहीं पड़ेगा। ओ बदमाश दे वफादारो, बाहर निकल के देखो, आजाद एक फरिश्ते तुहाडे दरवाजे आते आर खलोते ने, देखो। दो वक्त की रोटी ले इट्टा चुकने वाले हाथों बारूद किस सुरमे ने दे दिता? केड़ा है ओ?
यकीन आया उदा। ओए नादर तू हैरान क्यों हो गया सेठ जबराल, तू नादर की ताकत नू मेरे ते पल्ले विच तोल सकना है पर किसे बेगैरत की दौलत जंजीर बन के नादर दे समीर नू कैद नहीं कर सकती ओए। ओए नादर, ओए मेरे नोटा नाल हर गरीब दे हाथ विच असला दे दित्ती ऐस नहीं दित्ता है भाई जबराल बंदूक दे जोर ते किसे गरीब का हक ना खो सके। वे गरीबा दिया ठेकेदारा मुनीना तो पहले मैं तेरे कोलो जीर का हक होवांगा। इस शेर का शिकार करन लई शेर पैदा करोए नादर इन्हां कुत्तिआं कोलों शिकार नहीं होएगा नहीं होएगा। साड़ी मिट्टी पलीत कर गया है वे बदमाशा। बस्ती तो पहला मैं तेरी हस्ती मिटावांगा। सेठ साहब, ऐसी बदमाश ने मेरी जिंदा शीशा चकना चूर किया है। झूठ है, झूठ है, बल्कि सरासर झूठ है। मेरा यार ये काम कल्ला कल्ला नहीं कर सकता, असी ते चुम्मी भी कट्ठे लेने। आए तो बस बंद कर ते अपने आप नु गिरफ्तारी लिए पेश कर दे नादर। झूठ ते सच दा फैसला कानून आप करेगा। इंस्पेक्टर हथियार छोड़ दो इंस्पेक्टर, नहीं तो यदि मौत का जिम्मेदार तेरा कानून होएगा। मेरा पीछा इसलिए ना करना इंस्पेक्टर, केस पे हया ने मेरे से जिस बदतारी का इल्जाम लाया मैं जुर्म करके मैं आप तेरे थाने आ जाऊंगा। जल्दी छोड़ मैनू इंस्पेक्टर साहब। नादर पता लगे किसे ते इल्जाम के में लाई दे। छोड़ दे छोड़ दे। ला नादर पहलवान आप ही तो काम शुरू कर, मैं अखां ते हाथ रख लांगा, इसलिए कि मैं दवाई भी खादी। और चला जा चुकनू बच्चे मैनू झूठ बोलन दा सबक सिखा दे। नहीं नादर पहलवान मैनू इत्थे ही रहन दे, मैं तैनू प्लेन टिकट ते पैसे दे दियां। कम हो जा लगता पहलवान कितने ज्यादा ही जज्बाती हो। माफ कर देना भाभी। लाओ बेटा चीका पे साबित हो गया कि नादर पहलवान ने अपना काम दिखा दिता है। उसकी मेरे से बदकारी का इल्जाम लाके बड़ा वड़ा जुर्म की तई समझा था रात। होवे सरियाम अपना बदन नंगा नहीं करती, पर तू ते सरियाम अपने जमीर के दाग मेरे मत्थे का ग्रहण बढ़ा के साबित कर दिता है। तू तवाफ तो भी पत्थर है,
पत्थर। तेरे मां फैसले कर देता है कि शायद तेरे अंदर दी औरत मेरे सच की गवाह बनके तेरे सुते हुए जमीर को जागण ते मजबूर कर दे। अपने नोटा की गिनती पूरी कर लो वे। ताड़े लालच की हट्टी ते ऐ सोच के बिक गई सा कि शायद नादिर मैं अपने मत्थे का दाग समझ के दिल देने मजबूर हो जाए, पर वह गैरतमंद कहर का बदल बन के भी मेरी इज्जत से नहीं वरसिया। यकीन आ गया कि वह शराफत का पैंबर है, वह माशे के बेबस लोगों लिए मसीहा है। जबान बंद कर, कान खोल के सुन नूरिए, असी अपने दुश्मन भी मार देने हैं, उन्होंने मैथी भी मार देने हैं। तो फिर तुम भी कान खोल के सुन लो वे। मैनू दौलत की तकड़ी च तोल के जिदे मत्थे की कालक बना चाहते सो, मैं उसी नादिर नू अपने मत्थे का टिका बनाने का ऐलान करनी हाँ। नहीं रुस्तम, नहीं, साढ़े हक की लकीर ते पहला कतल सिर्फ नादिर दा है। प्यो ने बदमाशी दे आसमान ते उड्डन वाले अकाब नू नादिर की मौत का परमट दे दिता है। हर बूहे ते दस्तक देवन दा हक रब ने सिर्फ मुल्क मौत दिता है। पर तू हराम खोर लगे मेरा गुरदा किसी दिन में पता ते मौत के सौदागर इस नादर के कतल का सरदा कर बैठे। आज तुम पिछले भी मौत किन्ने पे पी नादर दुआ नहीं होए जड़ी मंगदिया पूरी हो जाए। भाई को दुआई की काई लोड़ नहीं थाई काई लोड़ अम्मा दिया 10 करोड़ बदकवावा के बाद इको चमे चमे इको चमे रब की सौ चमेल मां दे पर दुआई नु आसमान ते खुदा माफ नहीं करेगा, ये जमीन ते नादर कभी माफ नहीं करेगा। अरेस्ट ओए मेटे आमन तक ए फुलाले फसवाई के अंदर नहीं हो दुश्मना जेड़ा तेरी मौत तो पहला तू भी दंग लाए के इत्थे आ ठुकिया। ओए कानून की जज ने तेरे जनाजे का वेला टाल देते चंबेल। ओए बंद करो ये बदमाशी, बंद करो एचरन। काई सर नहीं, काई सर नहीं, इत्थे तक पहुंचूंगा, हां पहुंचूंगा चंबेल। नादिर मत्थे ते तीवी क्यों पाली? नादिर मैं तेरे को अपनी गलती की माफी मांगने आई हूं। सवाल कर मैं जवाब देंगा, तेरी अख लाल होने तो पहला इतों टुर जा नूरिए। नहीं नादिर,
पावे माफ कर दे, पावे सजा दे दे। मेरी अपनी खता ने तेरे प्यार का इम्तहान समझ के तेरे तो अपनी जान भी मार देगी। बस बंद करनी, प्यार दी बोली बोल के नादर नु धोखा देना चाहनी है? नहीं, धोखे फरीब की दुनिया छड़ के तेरे नाल प्यार दा बखरा जहान निकालना चाहनी है। मेरे पैरों के निशाना से टुरती टुरती थक जाएंगी नूरिए, क्योंकि मेरी मंजिल इंतकाम है। इंतकाम? इंतकाम कदा? इंतकाम रिश्ते का इंतकाम जिन्होंने 20 साल पहले दुश्मन ने सार के सुह कर दिता सी। कानून की नजर च मेरा सब तो वड्डा अफसर आई जी जेल है, लेकिन मेरी नजर च मेरा सब तो वड्डा अफसर तुसी हो मां जी। रब तैनू नजरे बद तो बचाए मां सदके। की गल है मां जी, जदों भी मैं तुहानू कोई खुशी की खबर सुनाई है तुहाडी एक अख च अथरू ते दूजी खुश क्यों रहिंदी है? किसी का इंतजार कर रही है। किदा इंतजार है? काश मैं तैनू दस सकती, जिस दिन मेरी दूजी अख च अथरू आ गए ते समझ लेंगे तेरी मां का इंतजार खत्म हो गया। पर मेरिया दोवें अखां खुश्क रहिंदियां ने मां जी, जिस दिन मेरिया दोवें अखां च कुकरे पै गए फिर तू इंतजार बंद कर दे। बस बस, तू फौरन जाके वर्दी पा ले, आज मैं जेल का चार्ज लेना है ते कुर्सी ते बैठ तो पहला मैं हर कैदी नू देखना चाहना हूं। कंड करके क्यों खलोते ने? ए तुहाडे काने ने सर जी, ए सारे बड़े नामवर बदमाश ने, पर तुहाडे नाल अख मिलाने की जरूरत नहीं रखते। वाजी वाह वाजी वाह, साहब भराने की बदमाश ढेर कीते ने। नहीं नहीं, लो दसो ए बदमाशी पई है। साहब जी, जे शरीफा नूं ए पता लग जाए इत्थे किस तरह कुत्ती हो के रहिंदे ने, इन्हां नूं इन्हां दे डेरे ते जाके बहुत जुतियां मारन। पर की करिए, बाहर इन्हां दा अटैक ही बड़ा हुंदा है। एपी। यस सर। कोई कैदी गैर हाजिर ते नहीं? इस गिनती चो सिर्फ एक कैदी घट। ओनू इतला नहीं मिली या? सर ओनू सब तो पहले इतला की थी। ते फिर आया क्यों नहीं? इस गल दा मैनू नहीं पता। ओनू टिकट की ते चढ़ा दियो ताकि ओदा टिकट का हो जाए। चढ़ा। अच्छा जी, कोशिश चाहेगा ते मैं आप गल करूंगा। शकल मोमना करतूत काफरा की सोच के तू हाजरे नहीं भुगती।
ਬਾਬਾ ਬਹਾਦਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਦੀ ਆਦਮੀ ਸੀ। ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ ਅਫਸਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਨਿਰਾਲਾ। ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਾ ਵਕਤ ਸੀ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ, ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨੂੰ ਵਕਤ ਸੀ। ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਕੋੜੇ ਤੇ ਖਾਸ ਕਰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ, ਪਰ ਕਿਆਮਤ ਦੀ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਡਿਪਟੀ, ਇਹਨੂੰ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਲਿਆ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਸਲਾਮ ਸਾਹਿਬ। ਅੱਜ ਤੂੰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤੈਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਯਾਦ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਖੂਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਖੁਦਾ ਨੇ ਇਨਸਾਨ ਲਈ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਖੂਨ ਹਰਾਮ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਦੋਂ ਵੀ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੇਲਰ ਸਾਹਿਬ। ਖੁਦਾ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਉਣ ਦਾ ਹੁਕਮ, ਇੱਜ਼ਤ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੇਗੈਰ ਤਾਂ ਜਾ ਆ ਗਈ ਸੀ ਜੇਲਰ ਸਾਹਿਬ। ਉਹ ਕੌਣ ਸੀ? ਉਹ ਬੀਤੀ ਹੈ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਦਿਲ ਤੇ ਪੱਥਰ ਰੱਖ ਕੇ ਸਹਿ ਰਹੇ ਜੇਲਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਾਰ ਬਾਰ ਮੇਰੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਨੂੰ ਛੇੜ ਕੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਨੂੰਨ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਕਾਨੂੰਨ ਹਮਦਰਦ ਬਣ ਕੇ ਤੇਰਾ ਦੁੱਖ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕਿਹੜੇ ਦੁੱਖ? ਮੈਂ ਸਬਰ ਦੀ ਲੋਰੀ ਸੁਣਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਗਾਉਣ ਦੀ ਤੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰਦਾ, ਮੇਰੀ ਨੇਕੀ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈ, ਕਬੂਲ ਕਰ। ਤੂੰ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਨੇਕੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਕੌਣ ਹੋ ਸਕਦੀ? ਵੇਖ ਸਨਾ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਕਿੱਡੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਚੂੜੀਆਂ ਖਰੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਖਰੀਦੀਆਂ। ਕੌਣ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਸਮਝ ਲੈ ਮਾਈ, ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਧੀ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਹਾਂ। ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ। ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਚਪੇੜ ਮਾਰ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਆਸ਼ਿਕ ਤੋਂ ਮੁਨਾਫਕ ਹੋਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਸਾਡੇ ਡੇਰੇ ਤੇ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ। ਚੁੱਕ ਲੋ ਇਹਨੂੰ। ਖਬਰਦਾਰ, ਅੱਗੇ ਮਾਈ ਚੁੱਕ ਲੋ। ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਬਗੈਰਤਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਚਾ ਲੈ ਪੁੱਤਰ ਵੇ। ਨਹੀਂ ਪੈਰਾਂ ਤੋਂ ਰੁਕ ਜਾਓ ਬਗੈਰ ਤੋਂ। ਵਾਪਸ ਤੁਰ ਜਾ ਜੇਲਰ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਪੁੱਤਰ ਵੇ, ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾ ਕੇ ਬਹਾਦਰੀ ਤੇ ਗੈਰਤਮੰਦੀ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਮਾਂ ਜੀ, ਜਬਰਾਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਹੈ? ਜਬਰਾਲ! ਜਬਰਾਲ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸੱਟਾ ਕਿਉਂ ਤਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਂ ਜੀ? 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਉਸ ਜ਼ਾਲਮ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਵੈਰੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਉਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਗਏ ਨੇ। ਮੇਰਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਬੁਢਾਪਾ ਇਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਿਵੇਂ ਕਰੇਗਾ ਪੁੱਤਰ ਵੇ? ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕੇਗਾ? ਤੁਸੀਂ
फिक्र ना करो मां जी, हर बेगैरत के कदमों नु रोकन लई पूरे शहर च ऐलान कर दो। यश तो ये सलीम जेलर की इज्जत। जोड़ा उस कुड़ी नूं पाउण दी भुल ना करी माई नहीं ते औलाद हो जाएंगी समझिए
चला रुस्तम। मेरे मौला, ए बदमाशी बार बार मेरे बुए तक क्यों पहुंच दिए? ठीक है, अज या पुत्र कानून नु तलाक देगा या फिर कानून मेरा साथ देगा। कानून तेनु आखिरी वार्निंग देता है, अपनी बैठक नु ताड़ा ला दे। तेरा कानून जदों तक फांसी नहीं मुकाएगा नादर, उदो तक अपनी बैठक में ताला नहीं लाएगा। तू शायद कानून की पहुंच पकड़ तो वाकिफ नहीं। डिप्टी साहब, आज तेरे कानून की पहुंच ते पकड़ के वेखन आई हां। माँ, माँ, मैंनू माँ क्या है? ऐसे बदमाश की बदबख्ती ते बसी की इंतहा, कोई माँ उन्हें अपना पुत्र ते कोई भैन उन्हें अपना भरा नहीं कहती। नहीं डिप्टी साहब, ऐ मेरी 20 साल की विछड़ी हुई माँ है। यह भी कहना चाहना है नादर, जे मां बख्श की बीवी ने मुंह मोड़ के कह दिता कि बदमाश मेरा कुछ नहीं लगता तो फिर तू कुछ कहता कहता रुक क्यों गया मां सदके? कुछ नहीं मां जी, मैं तेरे पैरों की जुत्ती हूं, तो जुत्ती जिन्नी भी कीमती होवे पैर चंगी लगती है, पर तुसी इत क्यों आए हो मां जी? कुछ बदमाश मेरे पुत्र नु कतल करना चाहते ने। तेरा कोई पुत्र भी है मां? पुत्र ते मेरे तीन सन, एक नु आग खा गई ते दूजे नु इंतकाम ले गया। मेरी जन्नत का वारिस इको ही पुत्र है, ते उन्हें एक लावारिस कुड़ी दे नाल मंगनी करन दा ऐलान कर दिता है, पर वो मुंडे इस नेकी दे बदले विच मेरे पुत्र नु मारन दी धमकी दे गए ने। जी ओना गुंडा दा नाम दसो, कानून तानू पूरा पूरा ताफू देगा। डिप्टी साहब, ते कानून दे ताफूस दी अख मजलूम की अख बंद होने तो बाद खुल दिए। तेरे घर की हिफाजत मैं करूंगा मां, तुसी जाके मम्मी की तैयारी करो। जिंदा रहो। मंगनी मुबारक होवे भैन। खैर मुबारक भैन जी, मुंह मिठा करो। ये मंगनी इत्तेफाक नाल होया हादसा जरूर है, पर दो मावां दीआं खुशियां पूरियां करन लई ये हादसा भी मेरे लिए हदीस बन गया। बाहर आओ जेलरा, असां तेरी कबर ते तेरी मंगेतर दी सेज लई बड़े खुशबूदार फूल खरीद लेने। बारा शेर की बोली बोलने वाला किधर बाहर नहीं आएगा, अंदर जाके मेरी मंगेतर को चुक लियो। मैं इन्हू नहीं छड़ांगा। रुक जा सलीम। नहीं मां, दुश्मन मेरे बुए ते गज्जिया है ते मैं मौत का बदल बन के इन्हां दे सिर ते वसांगा। रुक जा सलीम, चढ़ दे तूफाना कोलो ते पैगंबर भी पनाह मंगते सन, तू रुक जा पुत्र, रुक जा सलीम।
जे तू इस कह रखे सीना तान के खलो गया ते मेरिया सदरां दा शहर उजड़ जाएगा। ना छड़ दे सना। जे तू मां दी गोद नू अग लाण दा फैसला कर ही लिया ते फिर मां दी चादर ते पैर रख के चला जा। माजी मेरे को तुहाडे मकान की हद पार हो सकी। आए चुप रहो। साडे रस्ते की दीवार ना बनी ना कर। आज जेलर की रुसवाई का यह तूफान न तू डक सकता है ना ये बंद दरवाजे। इस कार की रुसवाई का खाप सिर्फ तू वेखे। तेरा ते तेरी नस्ल का अंजाम पूरा शहर वेखेगा। हेलो इंस्पेक्टर, मेरे कार के बाहर बदमाश ते जबराल के दरमियान फायरिंग हो रही है। फौरन गार्ड लेके पहुंचो, जल्दी करो। बदमाशी के जंगल से सारे सुर मार देंगा। कदमा ने जैश तो बाद सर की दहलीज पार की थी। मैं तेरे घर का हर चराग बुझा देंगा। ओए बदमाशा, तू मेरे खून का खून किया है ते मैनु कसम ऐसे खून की ए भी कबर के पहला दीवा तेरे ही खून नाल बलांगा। एक कल कन खोल के सुन ले चपराल, हुण आसमान ते एक सूरज शायद एक बदमाश रहेगा। एक बदमाश नहीं चंदेल, नहीं, मैं कसम खा दिए कि जदो तक नादर दे फूल नहीं होंगे मैं पुत्र दी कबर के फूल नहीं पावांगा। भाई तू कसम है करोड़ा बदवाई देवन वाली मां दी पुत्र का कसल मैरा हो तो बैठा सुन सारे सारे पैर तोड़ आदर की पैर रिच मां की जंजीर खतते सौ मिट्टी कबर को जन्म देव लगी हूं। नादिर
चंबेल का पीछा करना वा जे इन्हें अदालत पेश करो। देख ले नादिर तेरी मुलाकात ली आई हूं, तू एक बार प्यार भी हामी तो भर ले। साढ़े ते अपने एहसाना का कर चढ़ाई दिता ही नूरीए, मोहलत मिली ते तेरे चा भी पूरे कर देंगा। हूं भावे मर भी जावा ते कोई परवाही नादिर, साढ़े पेंडे तू मुका दिते ने ते तेरे पेंडे छोड़ा रब मुका देगा। सेब खा केले खा और तू करी की सकना है। नादर ने मेनू पुत्र दी मौत का नजराना दे दिता है, पर तेरी गोली ओदी मौत का परवाना क्यों नहीं बन सकी? क्यों तू चंबेल की ताकत ते मान करके मेरे वीर की जान गवा ली है बा, और मेरे सिरे च वीर का इंतकाम बदमाश की लाश फेंकने लिए बेचारे। और तू चुप कर कुत्ते दिया पुत्रा। बेटा तुम्हें गल दसो, तेरे मेरे साईं दी ऐसी दी कैसी? मेगा साईं मेगा साईं खाने छोले ते डकार बदामा दे। ओए तू तू सिर्फ मैनू एना दस, तेरी सवेर दा सूरज नादर दे नौ नाल लाल होवेगा? एदे कमजोर दावे बदमाश नहीं मार सकते बा, नहीं मार सकते। इनका मुंह बंद करो सेठा, इनका मुंह बंद करने के दस बंद कर देता। चला मेरे ते वेशधारी थी वैसी वेश वेश की कब्र विच बेटाए पुत्र भी दफन थी वैसी, ये दफन थी वैसी तू दफा थी वैसे मैं की करे सा। ये साड़ी यारी का मान रखना चाहना है ते नादर नु कतल करन लई कोई छोटा मोटा जुलम करके जेल चला जा। नीवी करके इस जेल का गंद साफ करता करता अपनी पैरत तक पूजा है। इस बदमाश ने जेल का कानून तोड़ा, वो चक्को तो इनकार किया, नंबरदार नु मार मार के लो लुहान कर दिता। इनू टिकटिकी ते चढ़ा के अन्य खोड़े मारो, ये बदमाशी फुल के जेल इस शराफत का सबक ते जेल दे कानून सीखने ते मजबूर है। दंगल छुड़ते तो रो गया, जड़ा खोड़े मारन आ रहा है खुदे त्रांवी चमड़ी लेतन तक थोड़े नु चुमदा रवंगा। बचपन तो बाद अज पहली वरी
मार खान का स्वाद आया अब्बा। अब्बा 20 साल बाद भी तेनू खून की खुशबू क्यों नहीं आई अब्बा? मैं ओ ही नादरन जिदे हत्था विच हथकड़ियां वेख के तू मैनू पुत्र नहीं सी मनू। नादर अब्बा जी, अब्बा कोई मेरा हाथ चुकन तो पहला तू मैनू प्यो क्यों नहीं क्या मुझका? मेरे हथी मार खा के तू मैं मार सके? कोई मैं मार सकती मूर्खा मैं नहीं मार सकती। अब्बा जी जंगा नलायक सा ते नलायक पुत्र ऐसे तरह प्यो को मार खांदे ने? नहीं यार नहीं, बचपन दी पुल नू साडे लई उमरां दा रोग ना पैंदा। ते फिर दस तेरे वेड़े दा सब तो छोटा फुल कितने वे? Follow me. इंस्पेक्टर। यस सर। फौरन इस पैर को गिरफ्तार किया जाए। क्यों इंस्पेक्टर साहब? शायद तुम्हें पता नहीं। अच्छा सिर्फ तुम्हें पता, सानू कोई पता नहीं? सर एक्सक्यूज मी, असी तो यह कहना चाह रहे हैं कि असी शरीफ शहरी हाँ। ऐसे लेते असी अजकल शरीफ लोगों पढ़ने हाँ। पर सारा जुर्म की है? साडा जुर्म है कि तुम इस तरह आइसक्रीम खा के कई बाबे खराब कर दिते ने। अरे चमके नु चुप कराओ। Shut up! जदों वड्डा अफसर गल कर रहे होवे विच नहीं बोलीदा। समझ आई? हाँ अज तुसी आइसक्रीम खान तो बाद अज तुसी जंबो जंबो दा प्रोग्राम करना सी। जंबो जंबो है की होंदा? असी तुहानू सरेआम वाहशिप लांदे जुर्म च गिरफ्तार करने आ। इंस्पेक्टर इन्हां नू लाके थाने आओ। तू मेरे पिछे आ। हेलो उठो। मेरी आइसक्रीम ओ मैं पैसे दिते ने। ओए आ छड्डो अभी आइसक्रीम सानू ते खान दे। उठन जल्दी आओ। अरे चलो बाहर निकलो। चलो क्या आजकल चलो ये तुसी रुक क्यों गए हो? असि थाने दाखल होने से पहले तानू दाखल ना कर दी दावत दे। फिर कितने नौकरे चली साढ़े ना? अगर तुसी मुक मुका कर लो ते अंदर जान तो बच सकते। तुसी किस कानून दे तहत सानू अंदर कर सकते हो? दफा 352-360 एंड हरकत केस मिर्जा जाट बल्कि 250 और चल जाके टांगे वाले को पैसे वट। और चलो चलो कोई नहीं मैं इंस्पेक्टर गिरफ्तार कर लो दोनों। ये मैनू गिरफ्तार नहीं कर सकते क्योंकि मैं ते आ, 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 आ डैडी शट अप। डिप्टी साहब ये तुहाडा पुत्र है? नहीं ये मेरा पुत्र नहीं। मेरे मत्थे ते बदनामी का दाग। इन्हें राग का लबादा ओढ़ के औलाद के अनमोल रिश्ते दी तोहीन। बाप दे मकाम ते इन्हें अपने गुनाहों का बोझ पाके बालजान की अजमत नूं पामाल किया है। और मेरा इहदे नाल कोई रिश्ता नहीं सर, कोई रिश्ता नहीं। बस कर दो डैडी बस कर दो। तुहाडा पुत्र लालच दे अनेरियां च गुआच गया सी। अवस्थी सेज ते सुत्ते जमीर नूं अज तुहाडे अथरुआं ने जगा दिता। मैनूं माफ कर दो डैडी माफ कर दिओ। डिप्टी साहब तौबा दे दरवाजे बंद होण तों पहलां जे कोई गुनाहगार माफी मंग लवे ते उहनूं माफ कर देना बड़ी वड्डी नेकी है। इहनूं माफ कर दिओ प्लीज। अंकल तुसीं वादा करने आ कि अज तों बाद किसे नाल फ्रॉड नहीं करांगे। उठ रह जा
आइंदा ऐसी हरकत की थी तो माफी नहीं मिलेगी। चला जा, जा। मेरे लिए राता दी निदर हराम ना करने लिए कानून दी किसी भी गोली ने मेरी जिंदगी नू मौत दी गुड़ी निदर स्वादत आते हैं। एना कोई नादर जे तू साड़ी तो पहला सौं गया तो साड़ियां अखां नू जगराते ने पत्थर कर देना है ते उड़ीका ने साड़ा कलेजा चीर देना है। एक बदमाश नहीं उड़ीका ने तुप ना सेक नूरिये ना सेक एहो तुपते मेरी जिंदगी है नादर। गल सुन नूरिये अज तो बाद ये बलोरी जिसम लेके मेरे सामने ना आया कर। ना बोली ना बोली
जुर्म दासा जेल चावल लिखी था। चंपेल दरू बिच हमने खड़ी मौत मुबारक थी वे दुश्मना मरण का शौक ही थी खुदकुशी कर ले चंपेल तेरे जे कुत्ते का शिकार करना दादर की तौहीन है। वे चंपेल को भी शेर का शिकार कर बड़ा अच्छा हो गए बड़ा शौक फिर अपनी आखिरी ख्वाहिश दस चंबेल जा मामूली बदमाश मारना चंबेल निकाई खास नहीं कोई बस जबरान नहीं तू कत्ल कर दी ना अल्लाह वंदू जिद कर भी नहीं आए आए जबराल दी जिद है साहब कबल तक पूरा नहीं कर सकेगा। तैयार चाहती है दुश्मना अज तेरे कतल की खबर सुन के जबराल दे डेरे ने हलाक का गैर दे हुंदिया ने ते दी मंग दा मुजरा भी टकना ओए जे पुलिस ना आउंदी ते मैं तेनू कच्चा ही खा जाना थी। चल जा पुत्र नादर नस जा नादर नस जा कोई तेरे मेरा हुक्म है नस जा नस जा हर कैदी नू नसन तो रोकन वाले ने की सोच के इस बदमाश नू नसाया है उन नस ही जाना चाहिए सी जेलर साहब तैनू पता है कि जेल चो नसना ते नसाना कितना बड़ा जुर्म है पर जेलर साहब किसे दी इज्जत बचाना उस तो वड्डी ने की तू इस तरह बचाने का ठेकेदार है की साहब बहादुर ਇਸਤਾਂ ਬਚਾ ਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਝੂਠੇ ਇਹ ਸੱਚੇ ਨਾਦਰ ਦੀ ਬਹਾਦਰੀ ਤੇ ਮਾਣ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਪੈਰਾਂ ਚ ਕੁੰਗਰੂ ਬੰਨ ਕੇ ਉਹਦੀ ਹਾਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਸਾਡੀ ਜਿੱਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਪੈਰਾਂ ਚ ਘੁੰਗਰੂ ਪਾ ਲੇ ਤੇ ਸਿਰਫ ਸਾਡੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੋਵੇਗਾ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਨੱਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ ਮਨੁੱਖੜੀਏ ਜੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਦਾ ਤਾਪ ਤੇਰੀ ਕੁੱਕੀ ਚ ਜੰਮਣ ਵਾਲੇ ਬੋਲਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚਿੜਿਆ ਰਹੇਗਾ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਵੇ इनकार ना करनी जेल विच तेरे यार दा लहू चंबेल ने पीता छड़
तू डेरे ते जुगनू को तुर जा नूरिए सूरज दी लाली वेख के समझ जाई के नादर ने शहर दे सारे पैगात मार दिते ने। चली जा नूरिए। सरकारी पटाखे जाया ना करी दिखती जदों तक चपराल कतल नहीं होएगा नादर गिरफ्तारी नहीं चलेगा नहीं चलेगा। तुपने ते फरिश्ते नु जन्म दिता सी पर मौशरे दी गोद ने उस फरिश्ते नु बदमाश बना दिता है ते हुणे बदमाश मौत दे मैदान च कल्ला फिर नहीं सुणे जिहदे नाल मां दी दुआ होवे ओ कदी मैदान नहीं हारिया कदी मैदान नहीं हारिया। तेरे कोल मां नहीं तेनू तेरे किसी भी पुत्र दा वास्ता ही एक बारी मां बनके दुआ दे दे रब दे सहु नहीं मरंगा नहीं मरंगा नहीं मरंगा। जे एक बदमाश नू दुआ नहीं दड़ा चांदी ते फिर तक्के दे के बार जरूर कर दई मैं सोच के सबर कर लंगा कल आदम नू खुदा ने जन्नत चो बाहर कर दिता सी ते अज पुत्र नू मां ने जन्नत चो बाहर कर दिता है बाहर कर दिता है। तैनू की होया मां बीस साल का विछड़िया पुत्र पैरां जा डिग गया अखां च चढ़ी लग गई मैं तेनू किन्ने आखिया जीवन जो गया पिछड़े पुत्र सामने आ जान ते मावां दी यादाश्त गुहा जांदी है आ आ मेरे सीने नाल लग जा मां सदके सीने नाल लग जा मां किथे गुआच गया से कहानी ते ही ते मेरी बड़ी लंबी है मां लगदा तेरा भरा ते मेरा पुत्र जेल आ गया मैंने लुका लिया मां मैं भी जेल तोड़ के नसे हां ते मैनू मारू नु फिरदा है हां नहीं मेरे हुंदिया तेनू कोई नहीं मार सकदा तू इथे बैठ मैं घर की हिफाजत वास्ते चौकीदार लिया मां जी सलाम बेगम
ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਪਿਓਵਾ ਵਰਗੇ ਨੂੰ ਮਾਂ ਦਾ ਨੌਕਰ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਆਇਆ ਹੈ ਮਾਂ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਖੂਬੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਖਾਣਾ ਵੀ ਪਕਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਮਾਲੀ ਦਾ ਵੀ ਕੰਮ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਇਹ ਗੈਰਤਮੰਦ ਵੀ ਮਾਮਾ ਕੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਜੈਸ ਬੂਏ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬਦਮਾਸ਼ ਆਵੇ ਤੇ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੇ ਇਸ ਘਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦਿਓ ਇਹ ਘਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਤਾਂ ਘਰ ਹੈ ਅੱਛਾ ਮਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਚੱਲ ਮੈਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਸਟਿਕ ਅੰਦਰ ਭੁਲਾਇਆ ਮਾਂ ਜੀ ਹੁਣ ਹੀ ਆਇਆ ਸਲੀਮ ਪੁੱਤਰ ਤੈਨੂੰ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇਮਾਮ ਬਖਸ਼ ਜੀ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਸਟਿਕ ਲੈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅਸ਼ਾ ਜੀ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਟੇਲਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਛੱਡ ਕੇ ਗਏ ਸਨ ਇੱਥੇ ਇਹ ਬੜਾ ਬੁਰਾ ਹੋਇਆ ਜੇ ਇਹਨੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇਮਾਮ ਬਖਸ਼ ਇਹ ਸਾਹਿਬ ਤੇਰਾ ਸਲੀਮ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਜਨਰਲ ਸਾਹਿਬ ਤੂੰ ਜਦ ਬੰਦ ਕਮਰੇ ਚ ਤੇਰਾ ਇਸ਼ਕ ਮੇਰੇ ਸਿਲਕੀ ਬਦਨ ਨਾਲ ਛੇੜਖਾਨੀ ਕਰੇਗਾ
नहीं बदन मेरा प्यार नाल छू तुरक तुरक तू बंद कमरे बिच मैं ते तू कई साल तो इस मस्जिद के बूहे से दुआवां मांग रही है वो फरिश्ता कौन है जो उस फरिश्ते की शक्ल देखना चाहनी है तो दुआ कर कि मेरी दुआवां नू कबूलियत हासिल हो जाए जबरान जबराल ते फिर याद रखी हर फिरौन लई अल्लाह ताला ने कोई ना कोई मूसा जरूर पैदा किया है यार तेरी इस खूबसूरत की इज्जत का तमाशा पूरा शहर देखेगा कि लोकी फिरौन यजीद ते नमरूद नु भूल के कयामत तक सानू याद रखेंगे सानू मां नहीं तेरा केस नहीं लावा इज्जत का जनाजा कट के मेरे सामने साबित कर दे कि तू मेरा पुत्र है किसे कुत्ते का पुत्र नहीं आज तेरी इज्जत साडे इंतकाम के राह कोई इमाम बख्श नहीं आएगा दो जहानों नु पैदा करने वाले आज इस पैदा करने वाली मां दी गोद में गंदी होन तो बचा ले बचा ले Oh!
ਕਤਲ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਕਤਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਸੀ ਤੇ ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਦਾ ਆਖਰੀ ਕਤਲ ਅੱਜ ਪੁੱਤਰ ਕਰੇਗਾ। जवाब दिता है नाजर जेल पहुंचा दो ले चलो। नूरीए तू नहीं मैं नूरीए तू इत क्यों आई है बिल ज्यादा आया थी तेरे को किस्त कौन आई है यार तेन मिलन आई है पराया वागे मथे तो त्योरी ना पाया कर नादर नूरी दी अखा ने तेरे सिवा कोई ख्वाब नहीं देखा जे मेरे ख्वाब कच्ची निंदरी टुट गए तो मैं जिंदगी नालों सावन का रिश्ता भी तोड़ लेना शायद तेन यह नहीं पता डिप्टी मेरे लिए गोली दे अडर लैंड टुट गया तेरे तो पहले नूरी मरेगी नादर जे साड़ी खातर अपनी जवानी नू इजर दसूरी तो टंगन का फैसला कर ही लिया तो फिर जा जुगनू नाल साड़ी मां कोल तुर जा इमाम बख्श से इस कायनात विच बेशुमार हुए ने कदी इंसानियत को सत्ता हो गया ते कदी इंसान तम खुद रह गया पर एक पुत्र ले इस तो वड्डा हादसा और की हो सकता है कि उहदी राबिया बसरी वर्गी मां बदचलन हो जाए बदतमीज नमक हराम हाथ रोक ले फिल्म पुत्र छोड़ मां मैं कह रही रुक जा मां तेरा सक्का भी हुए जिन्हें तेरी इज्जत मेरे घर का पहरा दिता सी वो तेरा सक्का वीर है ते बाकी दे दुख अपने सुहाग दे मुंह ते तेरे थप्पड़ दे निशान में के भूल गई ना जो रस काबिल नहीं के माफी मिल सके और माफी मांगना मेरा फर्ज है माफ कर देना माफ कर देना या इन्हें नफरत करना कि मैं मर जा पर जा मां जी सानू वेख के परेशान ना होवो मैं तुहाडे पुत्र नादर दा दोस्त हां ते ऐ तुहाडी होण वाली नूंह है मां जी डिप्टी मनोवर तुहाडे पुत्र नादर लई होली दी आर्डर लै चुके है तू कौन है कोई भी सवाल करन तो पहला है दस तेरा इस तस्वीर नाल की रिश्ता है डैडी कहने ने कहा मेरे बचपन की तस्वीर है पर तू कौन है इत्थे की करन आई मैं इत्थे एक मां नाल तेरे डैडी कोलों नादर दी जिंदगी मंगन आई सा जिदे लई तेरा प्यो आई जी कोलों गोली दे आर्डर लै चुके है ओ मां कित्थे वे ओ नादर नूं बचाण चली गई है इह तस्वीर वेखण कहण लगी इहो मेरे बचपन दा विछड़िया पुत्तर है मतलब मेरी सकी मां है हां वो तेरी सकी मां है ते जिन्नू तेरा प्यो गोली मारने ले गया वो नादर तेरा सका वीर है मेरे तीन ग्रहण तक नस सकना है ते नस जा नादर नादर कानून की गोली कंठ तो नहीं खावेगा
मैनू हराम दा होण ते मजबूर ना करना डिप्टी साहब, इसलिए ऐ मेरा सका भरा है। इन्हों कह दो डिप्टी साहब ये अपने अपने हथियार सुट देन। हथियार छुट दो नस जाओ भाई जान, नस जाओ। चलिया आती ने लके 20 साल की प्यास से बुझा दे। साल की प्यास बुझाद्या बुझाद्या जी कानून की गोली ने अपनी प्यास बुझा ली। मैं मां नूं की जवाब देंगा भाईजान? पर मैं अपने वीर नूं कानून की जंजीर दे वश पाके नहीं जावंगा। कानून की अग मैं आप सेक लवांगा। तुहानूं विछड़े 20 साल के हर रिश्ते की कसम। नस जाओ भाईजान, नस जाओ। नहीं मैं तैनूं छड़ के नहीं जावंगा, नहीं जावंगा। तुहानूं मां की कसम है, चले जाओ, चले जाओ। फिर रब राखा भला मरो। सिक्का तो मैं खोटा सा पर काम खूब आए। जुर्म की सजा जरूर मिलेगी राजा, ले चल इनू। अपने मुजरम नु सजा देने तो पहला अपने कानून नु खो डिप्टी। इस मां की अमानत तुम वापस मोड़। केड़ी अमानत दी है तू कानून नु? तेरे कानून के कोल इस मां की अखां का नूर है। उस नूर का नाम है राजा। राजा तेरा पुत्र? हाँ डिप्टी, अपने पुत्र के पैरों के निशाना से दूधी दूधी इतने तक पहुंची हूँ, इसलिए कि राजे नूं मैं जम्मी। डिप्टी एक पुत्र नूं जमाने की गंदी हवा ने बदमाश बना दिता, जे दूजे पुत्र नूं तेरे कानून ने खो लिया ते कयामत दे दिन तेरा कानून एक मां के अपरों का हिसाब नहीं दे सकेगा। डिप्टी नहीं दे सकेगा। मेरा पुत्र बस कर दे भैणा, बस कर दे। कानून की राय शिकार सुन के जरा जुर्म इन्हें किया है उसकी सजा मैं आप सह लांगा। कुरान के साए च मिली इस अमानत खयानत नहीं करांगा, नहीं करांगा। इस जन्नत की ठंडी छां तेन मुबारक हो राजा। जे कभी फुर्सत मिले ते अपने बचपन के खिडों नाल खेडन लई साडे घर भी तेरा पालिया करी यार। मां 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 मैं सलीम ही बोल रहा हूं। मामा जी राजा मेरा वीर है। अच्छा मैं होने पहुंच रहा हूं। सना तू की गल है जेलर साहब, आज बड़े खुशी नजर आ रहे हो। हां सना, मां जी ने मेनू फोन पे जिंदगी की बड़ी बड़ी खुशखबरी दी है। कैसी खुशखबरी? मेरा बिछड़े होया छोटा वीर मिल गया। ते फिर तेन मेरे वालों मुबारक होवे। अच्छा सलीम, मैं तेरे को एक कर्ज लेके आई हूं। कैसी अर्ज? सलीम, यतीम बच्चों लिए एक चैरिटी शो हो रहा है ते मेरी कॉलेज दी सहेलियां ने जिद करके मैनू वो शो विच हिस्सा लैण ते मजबूर कर दिता है ते मैं तैनू वो शो च शरीक होण दी दावा देण आई। नहीं नहीं, मैं अपने 20 साल दे विछड़े होए वीर नूं मिलन जा रहा हां, जे फुर्सत मिली ते फिर जरूर आवां। हां ए शो हो किथे रहा? आर्ट्स कौंसल विच ते ओ शो च फिल्म एक्ट्रेस अंजुम नाल मेरे डांस दा मुकाबला है। Thank you.
ਤੂੰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਕੀਤਾ ਜੇ ਭੈਣੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਕੀਤਾ ਜੇ ਅਸਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਛੱਡ ਕੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀ ਧਾਰ ਕੋਠਰੀ ਮਲ ਪਈ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਲਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਫੀਕ ਨਾ ਹੋਈ ਗੁਲਾਲਤ ਚਮਹੇਲ ਦੀ ਵਫਾਦਾਰੀ ਤੇ ਜਬਰਾਲ ਦੀ ਯਾਰੀ ਤੇ ਓ ਚਮਹੇਲਿਆ ਓ ਜਬਰਾਲ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀ ਕੋਠੜੀ ਤੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦੀ ਕੋਠੀ ਤੱਕ ਤੇਰੀ ਰਿਹਾਈ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਤੇਰੇ ਯਰਾਨੇ ਦਾ ਜ਼ਹਿਰ ਪੀ ਕੇ ਜਬਰਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਤੇ ਮੌਤ ਤੇ ਬਹੁਤ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਆ ਚੰਬੇਲਿਆ ਜਬਰਾਲ ਮਰ ਗਿਆ ਹੈ ਚੰਬੇਲਿਆ ਆਹਾ ਓ ਭੈੜਿਆ ਤੂੰ ਤੇ ਨਾਦਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਿਆ ਪਰ ਜੇਲਰ ਨੇ ਜਬਰਾਲ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਫੰਦਾ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ ਹਾਂ ਜੇ ਅੱਜ ਸਨਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਦਵਾਈ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਫਾਂਸੀ ਦਾ ਫੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਨਸੀਬ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਉਹ ਕਾਈ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਜਬਰਾਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਕਾਈ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਤੇਰਾ ਚਾਚਾ ਜਿੰਦਾ ਹੈ ਚਾਚਾ ਪੁੱਤਰ ਚਾਚਾ ਜਬਰਾਲ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ ਤਾਂ ਪਈ ਗਈ ਜੇਲਰ ਦੀ ਨਸਲ ਚਬੇਲ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਤੀ ਚਬੇਲ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਚ ਕੌਣ ਤੁਸੀਂ मुकदमे की कार्रवाई शुरू की जाए योर ऑनर आज से चंद रोज पहले फिर जबराल और उसके साथियों ने उसी मजलूम औरत की बेटी सना को सरेआम नंगा करने की कोशिश की अगर कानून पर वक्त ना पहुंचता तो इस जालिम ने सना की इज्जत को पामाल कर दिया होता अदालत वकील सफाई की बात से इत्तेफाक करते हुए हुक्म देती है कि मुंजब जबराल के जुर्मों की गवाह सना और उसकी वालदा को अदालत में पेश किया जाए जेलर साहब एक्सक्यूज मी योर ऑनर अभी आपकी इमरजेंसी कॉल है हेलो चमेल क्या बोलता चमेल बेटे गवाह चमेल की अदालत मौत की पेशी रही पेश रेफुल्ला वाल लड़िया ਜਬਰਾਲ ਤੇ ਜੁਰਮਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਬੰਦ ਸ਼ਕਰ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰਾ ਹਰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਖਬਰ ਦੇ ਆਦਾਬ ਤਾਈਂ ਤੇਰੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰਦਾ ਰਹੀ ਸੀ ਚੀਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ ਨਾ ਇਹ ਚਮਹੇਲ ਦਾ ਆਰਡਰ ਚਮਹੇਲ ਦਾ ਆਰਡਰ हेलो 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 चंबेल हेलो योर ऑनर मुझे अभी इस मोबाइल टेलीफोन पे तला मिली है कि जबराल के खिलाफ गवाही देने वालों को चंबेल और उसके गुंडों ने अगवा कर लिया है मैं अदालत आलिया से दरख्वास्त करता हूं कि मुझे सिर्फ एक घंटे की मोहलत और हम इंसाफ के लिए आईन को वक्त की बंदिश से आजाद करते हुए जेलर को एक घंटे की मोहलत थैंक यू योर ऑनर रुक जाओ बेहेल साहब रुक जाओ टीका ना मार बुढ़िए 20 साल पहले ते मेरे चाचे दा हाथ मस्जिद एक मौलवी ने डक लिया थी ओए मत दो मौलवी आज भी जिंदा है बेगैर तू ਓਏ 20 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਟੋਕਣ ਦੀ ਇਤਦਾ ਕੀਤੀ ਸੀ ਅੱਜ ਇੰਤਹਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਲਬੈਕ ਲਬੈਕ ਅੱਲਾਹੁਮ ਲਬੈਕ A
اشهد ان لا اله الا الله. امام بخشا تیریا دوواں نواں دی عزت خطرے وچ ہے. نماز نیتن تو پہلے اے دے سوچ لے امام بخشا اینا مجبور نواں دا کی ہوئے گا. بہن کدی نماز دا پیرا میں دینا، میری عزت دا پیرا وہ آپ دینا. چمیل پیا کہتا آسمان کو بجلی ٹکل دا امکار نا چند تو ٹکڑے ہوں دا میلا نا موجزے دا موقع نا کرامت دی دین بیڑیو بگی بد کے اینا چھوکریاں نو ننگا جا کرو ننگا. شہر وچ کوئی بغیرت نہیں جمے گا. جے انہونی ویکھن والی اکھاں ہمیشہ لئی بند کر دیاں گا.
जेलर सलीम अदालत के दिए गए वक्त पर जबराल के खिलाफ कोई भी गवाह और सबूत लेकर हाजिर नहीं हो सका, लिहाजा अदालत मुल्जम जबराल को बाइज्जत बरी करने का हुक्म सुनाती। अपना फर्ज अदा करो। डिप्टी साहब इन्हों गिरफ्तार कर लो, सानू फर्ज की तकड़ी विच तोल के चंगा नहीं कीता नादिर। काला सोचे थे नमाज मैं भी पढ़ी है पर कबूल किदी होई है मैं ते सोना रब ही जानता है।